Hi guys, welcome back to my channel and I'm Suman. Wish you all a very happy new year. May God gives you lots of wealth, health, happiness and fitness. So come back to the video topic. आज के वीडियो में मैं एक highly requested topic पे बात करूंगी related to constipation, fissure, piles, constipation and diet का जो एक relation है. क्योंकि जब भी हम diet पे आते हैं हमको constipation होता ही होता है, या फिर अगर बाउल्स का जो हमारे टाइमिंग्स है वो इरिटेट होना ही होना है, लाइक चेंज होना ही होना है. सो सबसे पहले मैं मिलवाना चाहूँगी कुरत को. कुरत का ट्रांसफॉर्मेशन मैंने पोस्ट किया था ऑन माय इंस्टाग्राम. सो इनके साथ जो मेजर इशू था वो था कॉन्स्टिपेशन का. शी लॉस्ट 40 किलोज. सारा मेरे थ्रू नहीं गया है 40 किलोज, मिक्स एंड मैच गया है, वो मैं अभी कुरत को दिखाऊंगी. बट यहाँ पे जो मेरे पास मेजर इशू आया था कुरत का, विच इज़ लाइक कॉन्स्टिपेशन. एंड मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी कुरत का डाइट, किस तरीके से उन्होंने कॉन्स्टिपेशन का फाइट करा, डाइट के साथ साथ उनका कॉन्स्टिपेशन क्योर हुआ. बट सबसे पहले मैं मिलवाती हूँ कुरत से आपको. Hello everyone, my name is Kura and finally I'm here to discuss my weight loss journey with you all. I was 105 kgs guys, 105 kgs. So let me tell you how it happened all. So I am a big foodie, big foodie. Mujhe khana bahut pasand tha hai. I have a very bad lifestyle, like weird office hours and kuch bhi khalo, like lot of junk. नो घर का खाना एवरी डे, जब मिले जहाँ मिले खाओ, ठीक है. दैट वाज मी. ऑलराइट, सो माय टर्निंग पॉइंट वाज व्हेन दिस इन 2019 लॉकडाउन स्टार्टेड. आवर वर्क फ्रॉम होम वाज आल्सो स्टार्टेड. सो आई वाज ईटिंग लॉट ऑफ स्नैकिंग, जंक, द होल टाइम इज जस्ट ईटिंग, सिटिंग ऑन माय काउच, वर्किंग ऑन चेयर, जस्ट ईटिंग, सिर्फ खाना. For first 2 months, I was just eating only junk foods, only junk food. So one day what happened, I tried one of my, you know, quite loose t-shirt, jo ki double XL or maybe triple XL hoga. But when I saw myself in the mirror, it was like, matlab mere liye woh shock tha, because I couldn't see myself in the mirror. Like I was huge. Every part of my body was visible in that triple XL t-shirt. So I was like, क्या कर दिया मैंने, like I was just eating non-stop that too, unhealthy food and all. So that was the trigger point for me, because in 2019 we had a marriage plan as well. So I thought कि भाई ये जो है हालात इसमें तो I'm not gonna look good in my wedding dresses or in all that functions. So that time I just stopped eating outside. लाइक बाहर का खाना छोड़ दिया, जस्ट स्टार्टेड ईटिंग घर का खाना, तीनों टाइम घर का खाना. एंड एट दैट टाइम आई वाज आई रीच टू 105 kgs. उससे पहले इट्स नॉट लाइक डायरेक्टली 105 पे आ गई, क्योंकि उससे पहले भी आई वाज नॉट, माय डेली रूटीन वाज नॉट गुड, मेरा ऑफिस शिफ्ट आज वाज रोटेशनल, माय डेली रूटीन वाज नॉट गुड. सो थोड़ा थोड़ा करते करते कई सालों से लाइक वो बढ़ते ही गया, और इस लॉकडाउन में इट वॉज लाइक 105. जैसे ही मैंने घर का खाना स्टार्ट किया, बाहर का एक्सट्रीम जो भी स्नैकिंग कर रही थी, आउटसाइड फूड, इन एवरीथिंग आई स्टॉप, उसी से मेरा आई थिंक 4-5 kgs तो उसी से आई लॉस्ट. सो आफ्टर दैट देन आई स्टार्टेड रिसर्चिंग ऑन यूट्यूब. I saw so many international dietitians. I was checking about the nutritionist. I saw a lot of videos of Sumanji, and you know, then I realized let's try something else. Let's do. Then I followed one of her great diet plans, monthly diet plan, summer diet plan. So I was just following that. So usse I saw so many difference, you know, in my body. काफी changes होने लगे. Then every day I was just checking weight. तो जैसे ही मेरा weight lose होने लगा, my motivation was growing up. Okay? ऐसा नहीं है, बहुत time ऐसा आया जब मेरा weight loss stuck हो रहा था. I was not, you know, एक inch भी इधर से इधर नहीं हो रहा था. मुझे कुछ अपने आप को इस तरह नहीं देखना है. I have marriage plan, so मुझे उस वक्त अपने आप को ऐसा नहीं देखना. So what happened, I started researching on YouTube कि क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए. Then I started following someone's page where I saw so many different diet plans she shared on her page.
सो ऐसे ही मैंने अपना डाइट स्टार्ट कर दिया, थोड़ा थोड़ा वेट लूज होने लगा. एंड देन एट सम पॉइंट ऐसा नहीं था कि इट वॉज स्मूथ, इट वॉज नॉट स्मूथ एट ऑल गाइज, बिल्कुल स्मूथ नहीं था. क्योंकि खाना बहुत ईजी है, आई थिंक फॉर मी मोटा जिस तरह का कोई भी हो सकता है, लेकिन जो फॉर जो हार्ड वर्क वेट लॉस में लगता है ना गाइज, इट्स टू मच. सो बहुत गलत सब है कि मुझसे नहीं हो पा रहा था. Then I was just telling myself कि भाई तुम कहाँ से 105 से आई somehow reach to you know in 90s. So मेरे लिए वो बहुत बड़ी बात थी, तब क्योंकि मैंने कभी उतना वेट लॉस नहीं किया था उस टाइम. I was just doing all the research all the time, क्या मैं खाऊँ क्या नहीं खाना चाहिए, which is good for my body, which is not. So उस केस में आई research lot of pages, lot of you know food, कि क्या खाना चाहिए और क्या चीज़ अवॉइड कर सकते हैं. सो उस तरीके से मेरा वेट लॉस जर्नी चलता रहा. सो बट देन एट सम पॉइंट इट गॉट स्टक. सो देन आई थॉट कि अब क्या करूँ, अब क्या करना है. अब तो मैंने खाना प्रॉपर कर दिया, अब मैं टाइमिंग भी प्रॉपर कर चुकी, अब क्या करूँ. देन आई स्टार्टेड इंटरमीटेंट फास्ट, आई फॉलोड कीटो डाइट प्लान्स. So for 3-4 months I was doing all that और मेरा काफ़ी वेट लॉस हुआ. बट आफ्टर यू नो जैसे कीटो ख़त्म हुआ, आई स्टार्टेड ईटिंग अगेन नॉर्मल बैलेंस वाला खाना, जो हम बैलेंस डाइट लेते हैं नॉर्मल मॉर्निंग इवनिंग आफ्टरनून, जो भी हमारा बैलेंस डाइट होता है, आई वाज स्टार्टिंग ईटिंग दैट. सो मेरा हार्डली 1-2 केजीज बाउंस बैक हुआ था, बिकॉज मैं वापस से वैसा हैवी खाना नहीं खाना चालू कर दी. बिकॉज आप कह रही हूँ स्टॉप डूइंग कीटो डाइट, उसके बाद निकलने के लिए भी आपको एक डाइट फॉलो करना पड़ता है. सो आई वाज डूइंग ऑल दैट, बट एट सम पॉइंट नाउ माई वेट वॉज 105 से मेरा वेट 79 पे चला गया था. एंड दैट वाज क्वाइट यू नो बिग अचीवमेंट फॉर मी कि भाई मैंने इसे कर लिया. बट देन मेरी शादी का टाइम नज़दीक आ रहा था, माई वेट वाज स्टक ऑन 79 और काफ़ी टाइम तक चलता रहा गया. दैट वाज क्वाइट फ्रस्ट्रेटिंग कि अब मुझसे नहीं होगा. बिकॉज इट वॉज लाइक 1.5 ईयर आप कंटिन्यूसली करते जा रहे हैं. फ्रॉम 105 टू 79 वॉज यू नो क्वाइट डिफिकल्ट टाइम फॉर मी, कि जिसको मैंने एवरी डे जिया था. बट मैं क्विट नहीं करना चाहती, बिकॉज आई हैव सीन रिजल्ट राइट. मैं अपने आप को उस कपड़े में देख पाती हूँ जिस कपड़े में मैं कभी फिट नहीं हुई, तो वो एक मेरे लिए मोटिवेशन होता था. Every single day, whenever I woke up in the morning, I saw myself in the mirror and I can see the difference, right? So I said, nahin, bench mein karna hai. Then maine Suman ji ko contact kiya tha. After 1 week, she responded and we started from there. I lost 14 to 15 kgs with her diet plan. But moreover than I lost inches. So I had issues, a constipation problem, digestion issues. बहुत सारे प्रॉब्लम्स थे. सो विद द हेल्प ऑफ हर डाइट प्लान माई कॉन्स्टिपेशन इशू गॉट फिक्स्ड, माई डाइजेशन प्रॉब्लम सॉल्व. लाइक मेरा जो, और ऐसा नहीं कि शी गेव मी एवरीथिंग गाइस, एवरीथिंग जो मैंने अपने डाइट प्लान, जो मैं खुद से डाइट कर रही थी उस टाइम, मैं राइस बीच में अवॉइड कर रही थी. लाइक आई वॉज नॉट ईटिंग प्रॉपर रोटी एंड ऑल, डर के कि भाई मैंने अगर खा लिया तो फिर से वेट ना बढ़ जाए. But with her diet plan, she gave me rice, paratha, everything. But the way she told me to eat, I followed that. और उसकी वजह से आज मैं आ गई. She helped me every single time when you know, कभी इंसान डिमोटिवेट हो जाता है कि यार आज वेट लॉस नहीं हुआ थी, आज ये नहीं हुआ, क्या करूँ, मेरी शादी सर पे है, मैं स्ट्रेस रहता है आपके सर पे, आप शॉपिंग करने जा रहे हो. बट यू नो द मोस्ट सेटिस्फाइंग पार्ट व्हेन यू सी योरसेल्फ, जहाँ पे आप काफ़ी टाइम से खुद को देखना चाहते थे राइट. और जब मैं अपने लहंगा में, अपने वेडिंग ड्रेसेस में अपने आप को देख रही थी, आई वाज सो हैप्पी दैट Finally, I did it. जो कई सालों से मैं स्टार्ट करती थी, आई क्विट स्टार्टेड क्विट, सो वो चलता था. बट दिस टाइम आई यू नो गिव 100% टू इट. लाइक गाइस आई एम टेलिंग, कहते हैं ना कि अगर आप किसी चीज़ को सच में चाहो आपको मिलना ही मिलना है.
and that's true, guys. Absolutely right. आप किसी भी चीज के लिए कंसिस्टेंसी दिखाओ, हार्ड वर्क दिखाओ, यू विल डेफिनेटली गेट दैट. एंड वो मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस है. फैमिली वर शॉक, माय फ्रेंड्स वर शॉक कि भाई तूने क्या कर दिया है, तू मतलब क्या थी और क्या दिख रही है. लिटरली एवरीबॉडी वाज वाओ, लाइक क्या हो गया. सो आई वाज फीलिंग सो हैप्पी बिकॉज बहुत टाइम ऐसा होता था जब आप यू नो कहीं जा रहे हो और आपके रिलेटिव्स, आपके फ्रेंड्स, यू नो आपको जस्ट बिकॉज ऑफ योर हैवी वेट ट्रीज करते हैं, यू नो बहुत कुछ बोल देते हैं जो मैं हमेशा सुनती हूँ. चाहे वो किसी पार्टीज में हो, किसी इवेंट्स में हो, कहीं भी जाओ, आपको एक चीज़ तो वेट के ऊपर मिल ही जाती है. तो गाइस ये जो हम बोलते हैं ना कि दैट आई एम सो हैप्पी विद माय बॉडी, मैं मोटी हूँ बट आई एम हैप्पी विद इट, इट्स ऑल एक्सक्यूज़ेस. आई एम टेलिंग इट्स ऑल एक्सक्यूज़ेस. क्योंकि जो चीज़ हम करना चाहते हैं बट करने का मन नहीं है, ये सारे एक्सक्यूज़ेस हमें बुलवाता है कि भाई आई एम हैप्पी विद माय बॉडी. सीरियसली आई एम टेलिंग, क्योंकि अगर आप इट्स नॉट अबाउट दैट यू आर थिन और यू आर ह्यूज, इट्स अबाउट हाउ हेल्दी यू आर. How healthy your lifestyle is. See guys, I'm 5'9". Okay? I'm quite tall. So when I had this back issues, I had, you know, neck issues. जब मैं 10 hours का shift करूँ, मेरा neck हमेशा pain करता. My back issues, बहुत सारी problems थी. But जब आप एक healthy lifestyle में आते हो, आपका एक proper routine होने लगता है, सारे issues clear हो जाते हैं, सब issues. I'm seriously telling you. और इट्स नॉट कि अब शादी अब सी आई गॉट मैरिड इन सितंबर एंड सिंस देन आई एम जस्ट मेंटेनिंग माय वेट. आई हैड इनफ फूड फंक्शंस में, ऐसा भी नहीं खाया, आई हैड इनफ फूड बट नाउ आई नो हाउ टू यू नो डील विद इट. आज आपने बहुत खा लिया, देन नेक्स्ट डे आप कैसे उस चीज़ को यू नो एडजस्ट करोगे, कैसे आप अपना नेक्स्ट डे डिटॉक्स करके अपनी बॉडी को नॉर्मल जोन में लेकर आओगे, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. बट आई एम टेलिंग यू, जब आप एक बार वेट लॉस कर लेते हो, एक बार अपने आप को इस तरीके से देखने लग जाते हो ना, देन यू कैन नॉट सी योरसेल्फ अगेन बैक इन दैट शेप. ओके, आप नहीं देख सकते. एंड एवरी सिंगल डे, आज की डेट में अगर मैं किसी टाइम चीट कर लूँ, बिफोर मेरे दिमाग में चलता रहता है नो I have to do something tomorrow because मैं नहीं देख सकती. So this is what it is. And all the ladies, everyone, जो ये सोचती हैं कि भाई अब क्या फ़ायदा, अब शादी हो गई, अब ये सब क्यों, अब ठीक है, बच्चे हैं, हस्बैंड हैं, इन लॉज हैं, अपनी फैमिली है, दैट्स गुड, वो हैं. बट आपको अपने लिए कुछ करना है, आपको अपने लिए खुश रहना, आपको अपनी बॉडी पे काम करना ताकि आप हेल्दी, आप अच्छा फील करें. आई एम रियली थैंकफुल टू हर बिकॉज शी वाज देयर विद मी. देयर आर सो मेनी टाइम्स जब मैं डीमोटिवेट हो रही थी, आई हैड यू नो शादी सर पे है, मेरा वेट लॉस का जर्नी खत्म नहीं हो रहा है, देयर सो मेनी थिंग्स गोइंग इन माय हेड, बट शी वाज देयर ऑल द टाइम. शी मतलब हम उन्हें कभी भी कॉल कर सकते हैं अगर कोई हेल्थ इशू है, कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, आपको कुछ डिस्कस करना है, यू कैन डू दैट. ऑल माय लवली लेडीज, मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि सीरियसली अगर आप कंसिस्टेंसी दिखाओ, कोई भी इंसान वेट लॉस कर सकता है, कोई भी. मैं कर सकती हूँ, मैं इतना खाती थी, मैं कर सकती हूँ तो आप लोग कर ही सकते हो, ठीक है. और ऐसा नहीं है अब आपकी शादी हो गई, अब किसको दिखाना है, अब क्या होगा, अब हस्बैंड है, इन लॉज है, फैमिली है, उसमें लगे रहो, लगे रहो. But at the same time, think about yourself as well. आपकी बॉडी, आपका लाइफ भी ज़रूरी है, right? So ऐसा नहीं है कि अब क्या फ़ायदा, वो गया ख़त्म. आप हर दिन आपके लिए एक नई स्टार्ट हो सकती है. Start your day now. ठीक है, आप कभी भी स्टार्ट करो, स्टार्ट फ्रॉम द बेसिक. देखिए ऐसा सब कहते हैं, इट्स क्वाइट ट्रू गाइज. हमने कई साल लगा दिए होते हैं इस वेट को गेन करने, वेट गेन करने में कई साल लग जाते हैं. सो इट्स नॉट राइट कि हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारा वेट 2 सेकंड में ख़त्म हो जाएगा, 2 दिन में उड़ जाएगा, ऐसा नहीं होता, राइट. इट विल बी क्वाइट डिफिकल्ट फॉर यू गाइस टू स्टार्ट, बट ट्रस्ट मी, व्हेन यू सी द रिजल्ट, यू विल बी द मोस्ट हैप्पीएस्ट पर्सन इन द वर्ल्ड.
telling seriously guys, because you know जब मैं अपना शादी का shopping कर रही थी उस time पे you had to go out, आप shopping कर रहे हो, आप सुबह से शाम तक बाहर हो, I was just packing all my food with me. जो मैंने diet में दिया होगा I had to pack with me, I had to eat in the shop. मैं शॉप पर बैठे खाती थी बिकॉज आई कैन नॉट अवॉइड दैट राइट. मैं अपना टाइम पे खाना है, जो खाना है, जो किस तरह खाना है अपना टाइम पे खाना है. इफ यू फॉलो द राइट स्टेप एट द राइट टाइम यू विल सरली गेट द रिजल्ट. फर्स्ट इन लॉकडाउन वी वर नॉट गोइंग टू जिम एंड ऑल राइट. सो जो भी वेट लॉस मेरा 40 केजीज का हुआ था दैट वाज ऑल बिकॉज ऑफ राइट फूड, राइट टाइम, राइट. That's the only fanta guys. Workout definitely is an important part of, you know, fitness journey. But there only comes, because see, kya hota hai na, aap workout kar rahe ho. Aisa bhi hua tha jab main workout karti thi, but workout karti thi guys. Koi gym, koi trainer will not gonna help you unless and until you will be eating clean, good, you know, and eating clean or eating right food. Koi bhi trainer tab tak help nahi kar sakta. That's my experience. So now I am going to a gym, I do workouts, I am still working on my body. So there are so many things which I am trying to do now. Because ek baar aap us zone mein chale jate ho, then you cannot go back. So you cannot go back. So thank you so much for being the part of my weight loss journey. I'm so happy today. And that's all. So वेलकम बैक गाइज. सो आज मैं बताती हूँ कुरत को मैंने ऐसी क्या क्या चीज़ें दी थी जिनसे उनका कॉन्स्टिपेशन क्योर हुआ. कॉन्स्टिपेशन मेजरली पाइल्स और फिशर में तब कन्वर्ट होता है जब आपके इंटेस्टाइन में बिल्कुल ड्राइनेस आ जाती है. हमें इंटेस्टाइन में मॉइस्चर देने की बहुत ज़रूरत होती है. सो हम बहुत सारे ऐसे फूड आइटम्स है जो ऐड करते हैं सो दैट आपका इंटेस्टाइन जो है वो बिल्कुल मॉइस्चर से भर जाए एंड बाउल मूवमेंट्स जो है वो ईजिली पास हो जाए. सो अभी के लिए मैं बताती हूँ कि मॉर्निंग ड्रिंक में मैंने कुरत को बहुत सारी चीज़ें दी थी. मैं कंपाइल करके चीज़ें आपको बता रही हूँ सो दैट कि आप अपनी डाइट में उस हिसाब से इंक्लूड कर पाएँ. मैंने इन्हें चिया सीड का वाटर दिया था, सोक चिया सीड का वाटर. अर्ली मॉर्निंग मैंने इन्हें कोकोनट वाटर दिया था मॉर्निंग ड्रिंक के अंदर. एंड मैंने इन्हें मॉर्निंग ड्रिंक में कुकम्बर का जूस दिया था, घीए का जूस दिया था एंड लॉट्स ऑफ वेजिटेबल जूसेस दिए थे. संतरे का जूस दिया था, एप्पल संतरा बीटरूट मिक्स करके काफ़ी बार दिया है मैंने इनको ताकि हेयर फॉल का इशू ना आए बीच में. एंड इनको मैंने मॉर्निंग ड्रिंक के अंदर करेले का जूस भी दिया है. बात करते हैं ब्रेकफास्ट की. ब्रेकफास्ट के अंदर मैंने इन्हें जो भी डाइट दिया था, चपाती, राइस, पैनकेक्स या फिर इनका चीले, इडली, इन सब के साथ मैंने इन्हें बाउल ऑफ कर्ड लेने के लिए दिया ही दिया था. बात करते हैं मिड ब्रेकफास्ट की. मिड ब्रेकफास्ट के अंदर मैंने इन्हें दिया था आंवले का मुरब्बा. आंवले का मुरब्बा अच्छे से वॉश करके टिश्यू पेपर से क्लीन करके ताकि उसका ऊपर का जितना भी मिठास है वो सारा हट जाए. आंवले के मुरब्बे के अलावा मैंने इन्हें दिया था सोक्ड किशमिश, सोक्ड मुनक्का, सोक्ड हमारे आलमंड्स. अब बात करते हैं लंच में. लंच में मैंने इन्हें दही चावल बहुत ज़्यादा दिया है. अपार्ट फ्रॉम दैट दही चावल के अलावा इनको रोटी सब्जी दी गई है. जो भी मैंने इन्हें सैलड्स दिए हैं लंच में मैं मेक श्योर करती थी उनके साथ मैं इनको एक दही का कटोरा साथ में दूँ क्योंकि दही जो है वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोबायोटिक का काम करता है, आपके इंटेस्टाइन को हैप्पी करता है. इसके साथ साथ मैंने इन्हें याकुल बहुत पिलाया है. याकुल एक शुगर फ्री वाला भी आता है मार्केट में बट दोनों सेम ही लगते हैं यार मेरे को. तो पॉइंट इसके मैंने इन्हें याकुल पिलाया है. अपार्ट फ्रॉम दैट मैंने इन्हें लंच में बहुत सारी स्मूदीज दी थी, कोल्ड कॉफ़ी दी है मैंने इन्हें बहुत सारा, विमेन हॉर्लिक्स का शेक दिया है एंड मैंने इन्हें लंच में पैनकेक्स भी दिए हैं. समटाइम्स फेस्टिवल्स पे मैंने इन्हें पेस्ट्रीज भी दी थी एंड रोटी सब्जी दाल चावल इनका लंच में रहा है. बट कटोरा दही का एब्सोल्युटली इम्पॉर्टेंट इनकी डाइट में ना. उसके बाद शाम को मैंने इन्हें ग्रीन टी बहुत ही रेयर दी होगी, टीज जो मैं वेराइटीज़ की बताती हूँ कॉन्स्टिपेशन के इश्यूज़ में मैंने बहुत ही रेयर इनको टीज दी थी. मैंने इनको मेजरली दिया था छाछ शाम के टाइम पे, छाछ दिया था मैंने इन्हें. अनफ्लेवर्ड सोडा भी काफ़ी बार दिया है एंड मैंने इन्हें बनाना दिया है, चीकू दिया है खाने के लिए, पपाया दिया है, ग्रेप्स दिए हैं शाम को खाने के लिए एंड उसके अलावा मखाना दिया था कभी कभार खाने के लिए. एंड उसके भी अलावा मैंने इन्हें शाम को कीवी भी दिया है खाने के लिए, पाइनएप्पल्स भी दिया है.
डिनर में मैं मेजरली इनको देती थी गुलकंद वाला दूध या फिर वनीला आइसक्रीम के साथ फ्रूट्स का मिक्स एंड मैच करके मैंगो शेक अगर समर्स हैं, या फिर रू अफ़ज़ा वाला दूध. एंड यू गाइज विल बी लाइक, मेरे को पता मेरे नीचे कॉमेंट्स आने कि इतना मीठा खा के कैसे लूज़ हो गया. इन्होंने लूज़ किया है, इन्होंने सब खाया है. रात को समटाइम्स इफ़ पीरियड्स हैं तो इनको रोटी सब्जी दिया गया है एंड या दाल चावल. एंड इसके अलावा मैंडेटरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कही है, इनके हर मील में एक चम्मच घी ज़रूर गया है, देसी घी. एंड लाइक दोपहर को भी एंड ब्रेकफास्ट के अंदर भी घर का बना हुआ प्योर देसी घी इनको एक स्पून मैंने ऐड कराया है. अब जो घी भी यूज़ किया है वो मेल्टेड किया है. एक जमा हुआ घी मिलता है, एक मेल्टेड मिलता है. एक मेल्टेड किया हुआ घर पे जो हमने पिघाला हुआ घी है वो मैंने इनकी चपाती पे लगवाया है. मेजरली मैंने इनको हर मील के अंदर भुना हुआ जीरे का पाउडर, हींग पाउडर, अजवाइन, पिसी हुई अजवाइन, करी पत्ता, नीम का पत्ता, करेले का जूस बहुत ज़्यादा ऐड कराया है. रात को सोने से पहले मैंने इनको हींग का पानी दिया है, त्रिफला पाउडर का पानी दिया है. इस सब गोल मैंने इनकी डाइट में बहुत ज़्यादा ऐड किया है. सो अगर आप लोगों को इससे रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, सो ये एक सुपर फूड्स हैं जिनसे आपका कॉन्स्टिपेशन क्योर किया जा सकता है. एलोवेरा की स्मूदीज भी मैंने काफ़ी बार इनकी डाइट में ऐड करी है. सो ये एक सुपर फूड है जो कि हम कॉन्स्टिपेशन के लिए स्पेशली देते हैं. सो या दैट्स इट. एंड मेक श्योर कि आप लोग ये चीज़ें अपनी डाइट में ऐड कीजिए सो दैट यू कैन ऑल्सो फाइट विद द कॉन्स्टिपेशन. ऑलराइट गाइस, सो या दैट्स इट. आई होप दिस वीडियो विल बी यूजफुल फॉर यू. लीव अ कमेंट आपको ये टिप्स एंड ट्रिक्स कैसे लगे. एंड मेक श्योर अगर आपको भी कॉन्स्टिपेशन है, आप इससे फाइट करो, आगे निकलो एंड अपनी जर्नी पे सक्सेसफुल रहो एंड अपने करियर में बहुत ज़्यादा अच्छा करो. सो या दैट्स इट. आई विल सी यू सून इन माई नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो जिसमें मैं फटकार और झाड़ करने वाली हूँ बहुत सारे ऐसे मेरे करंट क्लाइंट्स की जिन्होंने मुझे इरिटेट करा है और जिनकी वजह से मेरा टाइम वेस्ट हुआ है. सो नेक्स्ट वीडियो इज़ लाइक वेरी इंपॉर्टेंट अगर आप मेरे प्रोग्राम में एनरोल करने वाले हो, बिकॉज दिस इज़ माई हाई टाइम एंड मैं बहुत कुछ बोलने वाली हूँ यहाँ पे ना नेक्स्ट वीडियो में. सो या दैट्स इट. आई विल सी यू सून. सो टेक केयर. बाय बाय.